पापा कपड़े धो रहे थे और साथ ही फोन। उन्हें क्या पता कि उसी वक्त उनका नन्हा शैतान चुपके से वॉशिंग मशीन के पास आ रहा है। पल भर में बच्चा अंदर चला गया। कुछ ही देर में बच्चे को बहुत ज्यादा उल्टियां होने लगी। पापा घबरा गए। अरे बेटा चलो नहाने चलते हैं। लेकिन ये तो शरारतों का बादशाह था। नहाते नहाते उसने पूरा नल खोल दिया और फिर धड़ाम पूरे घर में पानी ही पानी फैल गया। पापा के गुस्से का पहाड़ तो पापा उसे पीट देंगे। अगर चाहते हैं कि बच्चे को पिटाई ना हो तो जल्दी से लाइक और सब्सक्राइब कर दो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो और शेयर करो।